तो हेलो बच्चों, ये देखो यहाँ पास तो दो ट्रैक्टर गाड़ी खड़ी हुई है। देखो देखो बच्चों। अरे चलो बच्चों, पास चल कर देखते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, ये जॉन डियर ट्रैक्टर है बच्चों। इसके ड्राइवर तो सीट पर बैठे हुए हैं। देखो देखो बच्चों। और यहाँ देखो बच्चों, ये तो महिंद्रा ट्रैक्टर है। देखो बच्चों, इसके ड्राइवर भी सीट पर बैठे हुए हैं बच्चों। ये देखो, ये दोनों ड्राइवर तो अपने अपने ट्रैक्टर लेकर यहाँ पास खड़े हुए हैं बच्चों, और कहीं जाने के लिए तैयार हैं। अरे यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पास क्या है। अरे देखो बच्चों, यहाँ पास तो साउथ किंग ट्रक गाड़ी खड़ी हुई है। इसके ट्रोले पर तो छोटे छोटे खिलौने लोड है बच्चों। अरे यहाँ पास तो कुछ गाड़ियाँ गिरी हुई है। देखो बच्चों। अरे ये कौन सी गाड़ी है, चलो चलो इसे देखते हैं। अरे वाह बच्चों, ये देखो, ये तो कार गाड़ी है। चलो चलो जल्दी से इसे ट्रक गाड़ी में लोड करते हैं। वाह। और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पास तो और कुछ पड़ी हुई है। अरे ये क्या है बच्चों, चलो चलो देखते हैं। अरे ये तो रेड कलर के पहिए हैं। देखो बच्चों। और ये देखो, ये तो येलो कलर के पहिए है बच्चों। ये देखो, अरे ये दोनों पहिए किस गाड़ी के हैं बच्चों। चलो चलो बच्चों, इन दोनों पहिए को हम अपनी ट्रैक्टर गाड़ी पर लोड करते हैं बच्चों। ये देखो, यहाँ पास तो ट्रैक्टर गाड़ी के ट्रॉली में लोड कर दिया बच्चों। ये देखो, अरे ये किस गाड़ी के है उसे देंगे बच्चों। और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पास तो एक 4x4 महिंद्रा थार गाड़ी खड़ी हुई है। देखो बच्चों, ये तो सिद्धू भाई की थार गाड़ी है। देखो देखो, इसके टायर तो बहुत ही चमकीले हैं। देखो बच्चों, कितनी प्यारी थार गाड़ी है। अरे यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पास क्या हो गया है। अरे यहाँ पास तो दो ट्रैक्टर गाड़ी खड़ी हुई थे। देखो देखो बच्चों। अरे इसके तो खोपड़ी ही नहीं है। देखो बच्चों, इन दोनों ट्रैक्टर के तो खोपड़ी ही गायब है। ये कौन कौन सी ट्रैक्टर है देखो बच्चों। मुझे लग रहा है ये तो सोनालिका ट्रैक्टर और स्वराज ट्रैक्टर है। देखो बच्चों, इसके तो खोपड़ी ही नहीं है। अरे बच्चों, इसके खोपड़ी कहाँ गए। चलो बच्चों, जल्दी से हम जॉन डियर ट्रैक्टर और महिंद्रा ट्रैक्टर के ड्राइवर को लेकर ढूंढने चलते हैं बच्चों। ट्रैक्टर के खोपड़ी ढूंढने में तो ये ड्राइवर भाई हमारी मदद करेंगे। चलो चलो ड्राइवर भाई, चलो चलो। रुको रुको ड्राइवर भाई, रुको रुको। अरे देखो बच्चों, यहाँ पास क्या है। अरे वाह बच्चों, ये देखो, यहाँ पास तो कितने सारे खिलौनों की ढेर है। चलो बच्चों, हम इस ढेर पर हमारे ट्रैक्टर की खोपड़ी ढूंढते हैं बच्चों। क्या पता किसी ने इस खिलौने के ढेर पर हमारी ट्रैक्टर की खोपड़ी छुपा दी हो। चलो चलो ढूंढते हैं। अरे देखो बच्चों, ये तो मिलिट्री टैंक है। देखो बच्चों, इस ढेर पर तो मिलिट्री टैंक गाड़ी भी है। वाह, ये देखो, ये तो चलता भी है। अरे ये देखो बच्चों, ये तो कितना प्यारा है। यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पास क्या है। अरे ये तो मुस्टर गाड़ी है। देखो बच्चों, ग्रीन कलर की मुस्टर गाड़ी है। ये देखो, कितनी प्यारी गाड़ी है बच्चों। चलो चलो इसे भी यहाँ रखते हैं। देखो बच्चों, यहाँ पास क्या है। अरे बाप रे, ये देखो बच्चों, ये तो कितना बड़ा गन है। देखो बच्चों, चलो चलो बच्चों, ये गन तो कितना बड़ा है, इसे साइड में रखते हैं बच्चों। कितना खतरनाक गन है। चलो बच्चों, और देखते हैं बच्चों कौन कौन सी गाड़ियां हैं। अरे वाह बच्चों, ये देखो, ये कौन सी गाड़ी है। अरे बाप रे बच्चों, ये देखो, ये तो ट्रैक्टर की खोपड़ी है। ये तो स्वराज ट्रैक्टर की खोपड़ी है बच्चों। ये देखो, तो इसे तो हम ढूंढने आए थे बच्चों। इस ढेर पर तो हमें एक खोपड़ी मिल गई बच्चों। ये देखो, चलो चलो इसे लोड कर लेते हैं बच्चों। हमने तो एक ट्रैक्टर की खोपड़ी लोड कर ली है बच्चों। ये देखो, ये ट्रैक्टर की खोपड़ी तो इस कितने सारे खिलौने के ढेर में मिले बच्चों। ये देखो, कितने सारे रंग बिरंगे खिलौने के ढेर है बच्चों। चलो चलो बच्चों, हमें तो एक और ट्रैक्टर की खोपड़ी ढूंढने हैं। चलो चलो ड्राइवर, चलो चलो। ऐसी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। रुको रुको ड्राइवर, रुको रुको। अरे बच्चों, यहाँ देखो, यहाँ पास तो दो गाड़ियाँ हैं। अरे यहाँ पास तो दो गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है बच्चों। ये देखो, तो ये तो डायनासोर वाली मोस्टर कार है बच्चों। ये देखो, तो चलो चलो इसे सीधा करते हैं। वाह, ये देखो बच्चों, हमने तो इस मोस्टर गाड़ी को सीधा कर दिया बच्चों। पर ये क्या बच्चों, इसके तो एक पहिए नहीं हैं। देखो देखो बच्चों। और यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पास तो रेड कलर की डायनासोर वाली मोस्टर कार है बच्चों। चलो चलो इसे भी यहाँ रखते हैं। अरे ये क्या बच्चों, इसके भी एक पहिए गायब है बच्चों। ये देखो, अरे इन दोनों मोस्टर गाड़ी के पहिए तो हमारी ट्रैक्टर गाड़ी की ट्रॉली पर लोड है। ये देखो, चलो चलो बच्चों, जल्दी से इसे नीचे रखते हैं और जल्दी से इस मोटर कार में सेट करते हैं। यहाँ पास तो दो पहिए है बच्चों। ये तो रेड कलर के पहिए हैं बच्चों। चलो चलो इसे रेड कलर के मोस्टर कार के पास रखते हैं। वाह, चलो बच्चों, अब जल्दी से येलो कलर के पहिए को भी येलो कलर के मोस्टर गाड़ी के पास रख देते हैं और जल्दी से इन दोनों में सेट कर देते हैं बच्चों। चलो चलो जल्दी से इनके पहिए अटैच करते हैं।
वाह ये देखो बच्चों, हमने तो दोनों डायनासोर वाली मुस्टार कार के पहिए लगा दिए बच्चों। चलो चलो अब इसे चला कर देखते हैं बच्चों, ये चलता है कि नहीं। चलो वाह ये देखो बच्चों, ये तो चल रहा है बच्चों, कितना प्यारा चल रहा है। चलो बच्चों ये रेड वाली मुस्टार कार को भी चला कर देखते हैं। चलो चलो वाह ये देखो बच्चों, ये भी चल रहा है बच्चों। चलो चलो बच्चों, अब हम अपनी ट्रैक्टर लेकर आगे चलते हैं, हमें तो एक और ट्रैक्टर के खोपड़ी ढूंढने हैं। चलो चलो बच्चों, चलो चलो ड्राइवर भाई, चलो चलो। रुको रुको ड्राइवर भाई, रुको रुको, यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पास क्या है। अरे बाप रे बच्चों, ये देखो यहाँ पास तो कितना बड़ा खिलौनों का ढेर है। देखो बच्चों, चलो चलो बच्चों, हम इस खिलौनों के ढेर पर देखते हैं हमारी ट्रैक्टर की खोपड़ी तो नहीं है। चलो चलो, ये देखो बच्चों, ये कौन सी गाड़ी है। अरे वाह बच्चों, ये देखो, ये तो जेसीबी गाड़ी है। देखो देखो कितनी प्यारी जेसीबी गाड़ी है, इसके बॉकेट तो कितने बड़े बड़े हैं। देखो देखो बच्चों, कितने प्यारे जेसीबी गाड़ी है। और देखो बच्चों, यहाँ पास तो एक नैनो कार भी है। देखो बच्चों, इस ढेर पर तो एक नैनो कार भी है। देखो बच्चों, कितनी प्यारी नैनो कार है, इसमें तो 4 सीटें भी लगी हुई है बच्चों। और देखो बच्चों, और इस ढेर पर तो कई सारे खिलौने हैं। ये देखो, ये कौन सी गाड़ी है बच्चों, ये तो रिक्शा गाड़ी है बच्चों। वाह, चलो चलो इसे यहाँ रखते हैं और देखते हैं ये कौन सी गाड़ी है बच्चों। अरे वाह बच्चों, ये तो सफ़ेद कलर की मुंबई वाली बस है। वाह, और देखो बच्चों, इस ढेर पर तो कितने सारे खिलौने गाड़ी है। वाह बच्चों, अरे देखो बच्चों, ये कौन सी गाड़ी है। अरे वाह बच्चों, ये तो सोनालिका ट्रैक्टर के खोपड़ी है। देखो बच्चों, इस पर तो स्टेयरिंग भी लगी हुई है बच्चों, और साइलेंसर भी लगा हुआ है। चलो चलो बच्चों, जल्दी से इसे हम अपनी ट्रैक्टर गाड़ी पर लोड करते हैं और इन दोनों को लेकर चलते हैं बच्चों। हमें तो दोनों खोपड़ी मिल गए बच्चों अपने ट्रैक्टर के। इस ढेर पर तो कितने सुंदर सुंदर खिलौने वाले गाड़ी है बच्चों। देखो बच्चों, हमें तो अपने दोनों ट्रैक्टर की खोपड़ी मिल गई। चलो चलो इसे लेकर हम जल्दी से अपनी ट्रैक्टर गाड़ियों के पास चलते हैं। चलो चलो बच्चों, चलो चलो। रुको रुको ड्राइवर भाई, रुको रुको, यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पास तो हमारी दोनों ट्रैक्टर गाड़ियाँ खड़ी हुई है। ये देखो, ये तो सोनालिका ट्रैक्टर गाड़ी है। ये देखो, और ये तो स्वराज ट्रैक्टर है। वाह बच्चों, चलो बच्चों जल्दी से इनके खोपड़ी यहाँ नीचे करते हैं। ये तो ट्रैक्टर गाड़ियों के ट्रॉली पर लोड है। चलो चलो इसे नीचे करते हैं। वाह ये देखो बच्चों, ये तो सोनालिका ट्रैक्टर की खोपड़ी है बच्चों। चलो चलो इसे सोनालिका ट्रैक्टर गाड़ी के पास रखते हैं। वाह ये देखो, हमने तो सोनालिका ट्रैक्टर गाड़ी के पास खोपड़ी इसके रख दिए बच्चों। चलो चलो बच्चों, जल्दी से अब स्वराज ट्रैक्टर के खोपड़ी नीचे करते हैं। चलो चलो जल्दी से इसके पास रख देते हैं। वाह ये देखो बच्चों, हमने तो दोनों ट्रैक्टर गाड़ियों के खोपड़ी लेकर आ गए बच्चों। ये देखो, चलो चलो बच्चों, जल्दी से इन ट्रैक्टरों के खोपड़ी को अटैच करते हैं। चलो चलो बच्चों, बारी बारी से अटैच कर देते हैं। ये तो सोनालिका ट्रैक्टर की खोपड़ी है, चलो इसे अटैच करते हैं। वाह ये देखो बच्चों, हमने तो सोनालिका ट्रैक्टर पर इसकी खोपड़ी लगा दी है बच्चों। ये देखो कितनी सुंदर दिखाई दे रहा है। चलो बच्चों, अब स्वराज ट्रैक्टर की खोपड़ी अटैच करते हैं। चलो चलो, ये तो स्वराज ट्रैक्टर की खोपड़ी है। वाह ये देखो बच्चों, हमने तो स्वराज ट्रैक्टर की भी खोपड़ी लगा दी है बच्चों। देखो बच्चों, अब ट्रैक्टर तो कितनी सुंदर हो गई बच्चों। ये देखो, ये तो पहले जैसी हो गई। हमने तो दोनों ट्रैक्टरों को पहले जैसे बना दिया बच्चों। ऐसी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। फिर मिलेंगे, बाय बाय।